बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाह। नई वीडियो के साथ मैं rahimbacha एक बार फिर आप सब की खिदमत में हाज़िर हूँ। इंशाल्लाह आज की वीडियो चकदरा बाईपास के हवाले से है। इस वक्त मैं बाखकंडई के एरिया पर मौजूद हूँ और बाखकंडई से लेकर ध्वजंगी तक का वीडियो आप लोगों के साथ शेयर करूँगा। इससे पहले मैंने 2 वीडियो चकदरा बाईपास के हवाले से अपलोड की है। चकदरा बाईपास का जो रोड है इसकी लंबाई 6 किलोमीटर है। ये 6 किलोमीटर पर मुश्तमिल है। आज की वीडियो बस इतनी थी चकदरा बाईपास के हवाले से। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, इससे हमारी हौसला अफजाई होगी और हम आपके लिए अच्छी वीडियो बनाएंगे। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पे क्लिक करें ताकि हमारी नई वीडियो आप तक पहुंच सके।